الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين وقال الله تعالى في مقام آخر وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُم رَّسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وقال النبي صلى الله عليه وسلم الناس بنو آدم وآدم خلق من تراب وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ توی قصہ مختصر یا ربی صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم ہما قسم کی حمد و ثنا اللہ ذات لم یزل لا یزال کی پاک ذات کے لیے صدق کے دل سے لا تعداد مرتبہ درود و سلام امام الانبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک ذات کے لیے جمعے کے بیانات میں قصص الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا سبق میں دہرا رہا تھا اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات کو میں پڑھ رہا تھا اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات کے ضمن میں چونکہ یہ ایک طویل سلسلہ ہے تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات کے ضمن میں علماء نے اور مولانا عبد الرحمن صاحب مظاہری رحمۃ اللہ علیہ نے قارون کے حالات کو بھی لکھا ہے کیونکہ وہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں ہوا اور صاحب قصص الانبیاء نے لکھا ہے کہ فرعون جو تھا وہ سلطنت کے لحاظ سے فرعون بنا اور قارون جو تھا یہ دولت کے لحاظ سے فرعون بنا قارون کے حوالے سے ابتدائیہ ہم نے پڑھ لیا پھر کچھ باتیں گزشتہ جمعہ میں نے یہ بھی پڑھی کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس کو سمجھایا اور اللہ تعالیٰ کے فرمان کو پا کر یہ بھی علماء نے لکھا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے فرمان کو پا کر اس سے فرمایا کہ اپنا زکوٰۃ ادا کرو چونکہ وہ صاحب مال تھا اور علماء نے لکھا ہے کہ اس زمانے میں اتنا دولت مند کوئی اکا دکا ہوگا جتنا وہ تھا حالانکہ بعض تاریخ کی کتابیں یہ بھی بتاتی ہیں کہ تورات جیسی کتاب کا حافظ تھا وہ مشکل سے مراد ہے میری تورات کا حافظ تھا وہ بعض علماء نے یہ بھی لکھا ہے اور یہ بھی لکھا ہے کہ پڑھتا بھی تھا اور علماء نے لکھا ہے کہ فرعون کے لیے کام بھی کرتا تھا بنی اسرائیل میں ظاہر بات ہے جب اس طرح کی سلطنتوں کے
कोई काम करेगा तो फिर वो सल्तनतें ऐसे लोगों को नवाजती भी हैं, वो दौलत में बढ़ता गया। और कुछ उलमा ने ये भी लिखा है कि उसे एक खजाना मिला उस जमाने में दफन शुदा, कि दौलत उसके पास इतनी आ गई कि गिनना मुश्किल हो गई। जब दौलत आई तो घमंड भी आ गया। और उलमा ने लिखा है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ उसको हसद भी पैदा हुआ जो उसको ले डूबा। इसलिए कि उलमा ने लिखा है कि जब फिरौन डूबा वो तो डूब गया और ये लोग पार होकर दूसरी तरफ आ गए, तो अब ये दौलत चूंकि इतनी थी इसके पास, तो इसको ख्याल आया कि अब जब दौलत मेरे पास जितनी मेरे पास है इतनी तो किसी के पास नहीं है, तो फिर मेरी बात या मेरा हुक्म भी चलना चाहिए। लेकिन जाहिर बात है कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मौजूद हैं, हजरत हारून अलैहिस्सलाम मौजूद हैं, हजरत यूशा अलैहिस्सलाम मौजूद हैं, तो इस हवाले से किसने इसको पूछना था? अब उसको ये भी ख्याल आ रहा भाई इतनी दौलत वगैरह होने के बावजूद भी इस हवाले से तो कोई पूछता ही नहीं है। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का हुक्म जकात के हवाले से भी हुक्म सुना तो वो भी बर्दाश्त नहीं हो रहा था। तो उलमा ने लिखा है कि उस जमाने के जो नेक इंसान थे उन्होंने इसको समझाया और उन्होंने ये भी फरमाया कि आकड़ नहीं, अल्लाह ताला को घमंडी पसंद नहीं आते, फसाद नहीं कर जमीन में, अल्लाह ताला फसादियों को पसंद नहीं करते। قال انما اوتيته على علم عندي, कहने लगा कि ये अगर दौलत मेरे पास आई है या मुझे दौलत मिली है तो मेरा अपना हुनर का नतीजा है ये, इसमें किसी के देन का क्या सवाल है। नऊज बिल्ला, कहने लगा कि ये तो मेरे अंदर लियाकत थी, मैंने उस लियाकत को इस्तेमाल किया, दो को चार, चार को आठ, आठ को सोलह, सोलह को बत्तीस करता गया, मेरे अंदर ये हुनर थी, मैंने पाले, तुम्हारे अंदर होती तुम कर लेते, इसमें किसी के एहसान वगैरह की क्या बात है। उलमा ने लिखा है ये जो उसके अंदर घमंड पल रहा था उसका नतीजा था ये। ये तो एक फर्द है, वो तो कौम है, लेकिन जो आज ये कह रहा है वो भी वो कहती थी। आज उनको ढूंढो मिनल कुरूनी। अच्छा, अल्लाह अज़ुल जलाल वल इकराम ने आगे इरशाद फरमाया मन हुआ अशद मिन्हु कुव्वा व अक्सर जमा, ताकत में इससे बढ़कर थे, जत्थे में इससे बढ़कर थे। ये तो एक फर्द है ना, वो तो अकवाम थी, लेकिन अल्लाह अज़ुल जलाल वल इकराम के फरमान का उलमा ने माना लिखा है कि अब उनको आलम में ढूंढो कहीं उनका निशान नजर नहीं आता। जो आज ये कह रहा है वो अपने वक्त पे वो भी कह गई। वला युसअलु अन ज़ुनूबिहिमुल मुजरिमून। बहरहाल उलमा ने लिखा है कि अल्लाह अज़ुल जलाल वल इकराम से इंसान को पनाह मांगनी चाहिए कि अल्लाह अज़ुल जलाल वल इकराम अपनी पनाहें नसीब फरमाए। एक इंसान कभी भी चलते चलते किसी तरफ भी निकल सकता है, बल्कि उलमाए आसार ने लिखा है कि जब तक इंसान के वजूद में रूह बाकी है इसको अमन हासिल नहीं है, किसी वक्त भी ये फटक सकता है। इसलिए कि हमारे वालिद मोहतरम के सामने जिसने अल्लाह के सामने कसमें खाई थी उसने यही कहा था कि जब तक इनके बेटों के वजूद में रूह बाकी रहेगी मैं उनका पीछा नहीं छोड़ूंगा।
उलमा ने लिखा और वाकया वो करता है, जब तक इब्ने आदम के वजूद में रूह बाकी रहती है वो आखिर तक कोशिश करता है। इसलिए अकाबे ने लिखा है कि इंसान को अपने इन हवालों से बेफिक्र नहीं हो जाना चाहिए। और बाज़ अकाबे ने यह भी लिखा है कि आप देखें ना, इहदिनस सिरात अल मुस्तकीम की दुआ हर नमाज की हर रकत में इंसान मांगता है। इसलिए अकाबिर ने लिखा है कि इंसान को अपने आखरत के हवाले से इसकी फिक्र जहन में रखनी चाहिए। उलमा ने बड़ी बड़ी मिसालें लिखी हैं कि कैसे कैसे लोग भटक गए, आदमी सोच नहीं सकता था। और अल्लामा खालिद महमूद साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि हमने कुछ ऐसे लोगों को भी देखा कि इब्तदाइया उनका बिल्कुल ठीक था जाहिर में, लेकिन बाद में जो राह हक से हटे तो आखिर तक फिर उन्हें राह हक वापस नसीब नहीं हुई, वो उसी राह पे चलते चलते दुनिया से गुजर गए। तो बहरहाल ये सिलसिला कारून का चल रहा था। फखरजा अला कौमिही फी ज़ीनतिह, एक दिन बड़े ठाट आन बान शान के साथ अपनी कौम के सामने निकला। और उलमा ने लिखा है कि यानो एक अजीब आलम था उसके निकलने, जाहिर बात है अब दौलत इतनी थी उसके पास। तो बाज़ उलमा ने यह भी लिखा है, जाहिर बात है कलाम में पाक का तो ये उसलूब नहीं है, लेकिन उलमा ने तारीख की किताबों के हवाले से लिखा है कि जो घोड़ा या घोड़ी बतौर सवारी के इस्तेमाल कर रहा, ज़ेन भी उस पर सोने की थी, उसके लिए यह क्या बड़ी बात थी। उसके ऊपर चढ़ा और जो लोग थे यानी इर्द गिर्द मक्खियों की तरह उसके मंडला रहे थे, नौकर उसके थे, खादिम उसके थे, गुलाम उसके थे, कनीजें उसकी थीं, उनके झुरमट में चल रहा था। फखरजा अला कौमिही फी ज़ीनतिह, उसके इस आलम को देखकर कुछ लोगों के मुंह से राल टपकने लगी। ये उलमा ने लिखा है, उसकी इस ठाट को देखकर कुछ लोगों के मुंह से राल टपकने लगी। قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون, कहने लगे हाय काश हम भी ऐसे हो, हमारे पास भी ऐसा हो, हमारे लिए भी ऐसा हो जैसे कारून के पास। قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم, कहने लगे क्या कुछ नहीं है इसके पास, इन्नहु लज़ू हज़्ज़िन अज़ीम, उसका आलम देख के उनके मुंह से राल टपके ना। और उलमा ने लिखा है, आप इत्तेफाक करें या इख्तलाफ करें, उलमा ने लिखा है ये कोई ऐसी बात नहीं कि उस दौर में कारून के साथ या उस जमाने में कुछ ऐसे लोग आए, आज भी हैं। अल्लाह ताला अपनी पनाह नसीब फरमाए, उसमें मैं भी हूं, उसमें आप भी हैं। बसा औकात कुछ ऐसे लोगों को हम देखते हैं कि शायद उनको खुद भी ना पता हो कि उनके यहां कितनी दौलत है, ले उन ऐसों को देखकर कभी कभी हमारी आंखें भी खैरा होने लगती हैं। और ये रोग है, ये नहीं कि सिर्फ उस जमाने के उन लोगों में आया जिन्होंने कारून को देखा, आज भी आप, अब तो खैर जैसे साहिब कसस अंबिया ने लिखा है कि दुनिया आपके हाथों में, उस जमाने में तो यानी ये जिस जमाने में साहिब कसस अंबिया ने वो किताब लिखी उस जमाने में तो ये सोशल मीडिया था भी नहीं, अब तो उससे भी आगे आप और हम निकल गए हैं। आप देख लें अब भी ऐसे लोग आपको नजर आएंगे कि जो इस लिहाज से जाहिर है उस जैसी दौलत तो ना सही, लेकिन आप नीचे कभी ऐसे लोगों की उनकी कहीं तस्वीर लगी हो या उनके कुछ क्लिप बने हुए उनके नीचे हमारे लोगों के या कुछ लोगों के तबसरे पड़े, कैसे वो ठंडी आहें भर रहे होते, एक नहीं सैकड़ों
कि काश या लैत लना मिसल मा ऊतिया कारून इन्नहु लज़ू हज़्ज़िन अज़ीम। ये वही लोग हैं या उसी तरह के लोग हैं। उलमा ने लिखा है ये रोग उनका भी था, ये रोग इनका भी है। وقال الذين اوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا। आखिर देखें दोनों तरह के सिलसिले होते हैं ना, कुछ लोग बुरे होते हैं कुछ लोग अच्छे होते हैं। ऐसा तो है होता नहीं है कि जो अच्छाई है वो बिल्कुल मिट जाए, ऐसा तो नहीं होता। अगर कुछ लोग वैसे आए कि जिन्होंने कारून को देखा तो उनके मुंह से राल टपकने लगी, तो कुछ वो लोग भी थे जिनके पेशे नजर आखरत थी, जिनके पेशे नजर ईमान और अमले साले था, उन्होंने जब देखा को ये तो गए, इनको क्या हो गया, तो उनको एहसास हुआ कि ये वक्त खामोश रहने का नहीं है। उन्होंने उसी वक्त उनसे कहा जिनके मुंह से राल टपकी थी कारून को देखकर। وقال الذين اوتوا العلم ويلكم, कहने लगे अफसोस है तुम पर। और ये कौन लोग थे? अल्लाह ने फरमाया ये मेरे वो बंदे थे जिनको हमने इल्म अता किया था। ويلكم, वो कहने लगे अफसोस है तुम पर, किस चीज को देखकर तुम्हारे मुंह से राल टपक रही है। وقال الذين اوتوا العلم ويلكم, इन चीजों को देखकर तुम ये कर रहे हो, सवाबुल्लाहि खैरुन लिमन आमन वामिल सालिहा। आखरत का सवाब अल्लाह के हां का सवाब जो ईमान और अमले साले पर मिलता है वो इससे बेहतर है। वला युलक्काहा इल्ला साबिरून, हां ये मिलता उन्हीं को है कि जो सब्र से काम लेते हैं। कभी कभी उलमा ने लिखा है हराम का रास्ता होता है इंसान को खींचता है अपनी तरफ, वो आसान भी लगता है, इंसान बढ़ने चलता जा। अब अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ताला हरेक की हिफाजत फरमाए, अगर कोई इंसान जुए खाने की राह निकल जाए, ऐन मुमकिन है, जरूरी तो नहीं लेकिन ऐन मुमकिन है, 100 लेकर दाखिल हो 1000 बनाकर बाहर आ जाए चंद लम्हों में, ये तो ऐन मुमकिन है ना, जरूरी तो नहीं है। ये भी हो सकता है कि वो 100 भी चला जाए, लेकिन ये भी हो सकता है कि 100 को 1000 करके आ जाए, लेकिन हो सकता है वक्ती तौर पर उसको लगे कि यार ये तो बड़ा सस्ता सौदा है। अल्लाह ताला अपनी हिफाजत में रखे, अगर इस जिस दौर से आप और हम गुजरे हैं ये ऐन मुमकिन है कि कोई शख्स एक खाते में 1000 रख दे या 10000 जमा करा दे, भाई ऊपर से जो आता रहेगा ये तो वही मौजूद रहेगा, ऊपर से जो आएगा वो खाता पीता रहूंगा। ये आसान लगता है या नहीं लगता? आसान तो लगता है। ऐन मुमकिन है कि कुछ लोग ऐसे हो कि अब अच्छा मुझे एक बात याद आई, अल्लाह ताला अपनी पनाह नसीब फरमाए, हर घर हर इंसान की अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए। जिस दौर से आप और हम गुजर रहे हैं ये आसान दौर नहीं है। अच्छा ये भी याद रहे कि अकाबे ने फरमाया जब मुश्किलात में सख्ती होती है तो सवाब में भी ज्यादती आती है, इसलिए मुझे और आपको ये भी हमेशा सोचना चाहिए कि अगर आप और हम मुश्किलात में घिरेंगे ना तो इंशाल्लाह सवाब भी ज्यादा पाएंगे। बाकी अल्लाह ताला इखलास नसीब फरमाए, उनसे तो हम इनकार नहीं करते। एक सब बहुत काफी अरसे पहले की बात है, एक शख्स ने मुझसे बयान किया था, कहता है यार मैं एक अजीब मुसीबत में पड़ा हूं। मैं कहा क्या हुआ? ये आपको सच्चा वाकया बता रहा हूं कि मुझे यार कुछ पैसों की जरूरत पड़ी थी, बहुत पुरानी बात है ये। तो कहता है मैंने एक शख्स से उधार मांगा, उसने मुझे रकम भी बताई थी, अब याद नहीं कि कितना मांगा, लेकिन याद कुछ शक के साथ आ रहा है थी रकम कुछ 1000। कहता है यार मैं तो फंस गया। मैं कहा क्यों? कहता है वो मुझे दे तो गया, जाते वक्त उसने कहा भाई ये तुम रख लो उधार है, जब हो देना मुझे दे देना।
और एक काम ये कर लेना भाई, चलो जब तक नहीं है ना तो हर महीने मुझे 100 रुपया देते रहना, जब आ जाएंगे तो सारे दे देना, और अगर तुम्हारे पास ना आए तो जब तक नहीं आते तो 100 रुपया मंथली दे देना, तुम्हें कोई बोझ भी नहीं लगेगा, तुम अपना काम भी चला देना। कहता उस वक्त तो मुझे ये बड़ी आसानी लगी, लेकिन मुझे जहाँ तक याद आ रहा वो कह रहा था मुझसे कि कई साल हो गए यार वो 3 का 3 ऐसे ही पड़ा है, मैं पता नहीं कितने 100 दे चुका हूँ। हालांकि एक बात याद रखें, मैं ये नहीं कहता कि आप ऐसा करते होंगे, अल्लाह ना करे कोई ये करे, ये बड़ी जिस जाहिर बात है आप जानते हैं इसको क्या कहते हैं, ये एक ऐसी मुसीबत है कि उलमा ने लिखा है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन की रोशनी में कि इस बला का अदना गुना, हदीस शरीफ में फरमाया गया इस बला का अदना गुना ऐसा है जैसे कोई शख्स अपनी मां के साथ जिना करे। अदना यानी आओ, ये अदना है। और अच्छा एक चीज है, साहिब कसस अल-अंबिया ने लिखा है, पता नहीं आप इत्तेफाक करें इख्तलाफ करें, उन्होंने लिखा है कि बनिया होता था ना, वो सूद खाता था पैसों में, उस जमाने में पैसे होते थे ना, 1 पैसा 2 पैसे, उन्होंने लिखा है कि वो सूद खाता था पैसों में। अच्छा अब साहिब कससुल अंबिया ने ही लिखा है कि अब हमारे जो आए हैं ये सूद खाते हैं सैकड़ों में। अब देखें, अब एक इंसान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान भी रखे और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान भी उसके सामने हो, फिर खाए हमारी तो समझ में नहीं आता। अच्छा फिर कुछ लोग अब इस दौर में आए, उन्होंने कोई अलग अलग करवटें ली हैं कि जी ये तिजारत है, ये है। अच्छा कुछ ने कहा कि जी वो जो उस जमाने में था वो हराम था, हमारे वाले जमाने में हुर्मत वाला मसला नहीं रहा। ये सब बातें हैं। आप पता नहीं शायद माने या ना माने, एक शख्स गुजरा है कुछ अरसा पहले की बात है, उसने एक बात लिखी और यह किताबों में लिखी हुई, अगर मैं किताब का नाम नहीं ले रहा हूं फिर बात लंबी हो जाएगी, उसने लिखा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में सुअर हराम था, कहता है अब यह हुर्मत बाकी नहीं है। पता है कहता क्या है क्यों, आगे उसने लिखा है, कहता है असल में उस जमाने में जो सुअर होते थे वो गंदे रहते थे, गंदगियां खाते थे, उनकी सफाइयों का कोई अहतमाम नहीं होता था, अब तो जो सुअर पाले जा रहे हैं उनके तो बाल पर भी धूल नहीं आने दी जाती, इसलिए वो गंदगियां नहीं रही तो अब वो हुरमत भी नहीं रही, तुम्हें कहा खाओ पियो। इसलिए अताबे ने लिखा ये सब कहने की बातें हैं, सुअर वैसे ही हराम है जैसे तब था और सूद वैसे ही हराम है जैसे तब था, और ये बला थोड़ी आई या ज्यादा है इसको निकाल दिया करो, और ये आपके और मेरे अकाउंट में भी आ जाती है, कभी कभी हमें नहीं भी पता होता आ जाती है, लेकिन अगर आप तहकीक करें तो पता चल जाता है, इसलिए ये बला आए तो इससे हटाओ। मेरा ये मौजू नहीं, बहरहाल मैं दूसरी तरफ आ गया, मेरे कहने का मकसद ये, बस दुआ करें अल्लाह ताला इस बला से महफूज रखे। एक आम तौर पर लोग पूछते रहते हैं ना ये हराम क्यों है, तिजारत हलाल है या तिजारत में इंसान ये वो ये बातें सब आपने सुनी होंगी या अक्सर लोग कहते रहते हैं, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के लोगों ने भी कहा था कि जी तिजारत में भी तो पैसा बढ़ता है और सूद में भी तो पैसा बढ़ता है या नहीं, तो फिर जुए में घटता है कभी कभी तो उसमें भी बढ़ जाता है, बढ़ जाता है या नहीं भाई, ये तो कोई कायदा नहीं है ना। लेकिन अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने उनको अकली जवाब नहीं दिया, अल्लाह की शान है, बस अल्लाह ने फरमाया मेरे नबी इनसे कह दो तिजारत को हमने हलाल करार दिया, सूद को हराम करार दिया, बात खत्म हो गई। उलमा ने लिखा है यहां से यह बात पता चली है कि कुछ बातें या कुछ हुक्म के राज या हिकमतें मैं और आप ना जाने, तो हिकमतों में नहीं रुकना है कि भाई पहले पता चल जाए क्या वजह है, ना हुक्म आ गया है तो अमल करना है।
अलबत्ता आलाम, खैर दूसरी बात की तरफ मैं निकल जाऊंगा, जो मैं अर्ज कर रहा था वो सुने, फिर अल्लाह ने मौका दिया तो कसस अलंबिया के आखिर में ये सारी बातें आएंगी इंशाल्लाह। जो बात अर्ज कर रहा था कि उन्होंने फरमाया ईमान वालों ने कि तुम क्या देख के तुम्हारे मुंह में ये राल टपक रही है तुम्हारे मुंह से, जब हराम का रास्ता इंसान को अपनी तरफ खींचता है, इंसान को बस औकात ऐसा लगता है बड़ी आसानियां हैं, लेकिन नतीजा उसका बुरा होता है, कई सूरत में बलाएं उसके ऊपर आती हैं, वो इंसान समझ नहीं पाता। तो बहरहाल उन्होंने फरमाया कि ये जो तुम लोग इसको देखकर ये कर रहे हो, ये इसके किस चीज को दे, इसके माल को, ये आज है कल नहीं होगा। और ये तो मानी हुई बात है ना कि इंसान जब इस दुनिया से जाता है खाली हाथ जाता है। हां, जो अच्छाइयां आप और हम करके चले जाएंगे वो उस जहान में काम आएंगे। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने लिखा है कि नेकियां ये आखरत के जहान की करंसी है। आप अल्लाह के नाम पर, अल्लाह की रजा पर इस दुनिया में दे जाएंगे वो आपको वहां काम आएगा। अगर आप और मैं खा पी जाएंगे वो यही खत्म हो जाएगा, छोड़ जाएंगे वो रसा का हक बन जाएगा। कहने का मकसद ये है कि उन अकाबिर ने भी ये फरमाया उन लोगों से कि इसको देख के राल नहीं टपकाओ। वला युलक्काहा इल्ला साबिरून, इसके उलमा ने तीन माने लिखे हैं। एक माना सुन लो, सारे तो नहीं सुनाए जा सकते, ना वक्त है और ना आप याद रखेंगे, एक मोटी सी बात ज़हन में रख लें। उलमा ने लिखा है इससे मुराद वो हजरात ये लेते हैं जिसे आप और हम अपनी जुबान में मेहमान कहते हैं। उलमा ने लिखा है कि जो ख्याल नेकी का इंसान के दिल में आए, आप तवज्जो देना, ये अल्लाह की तरफ से इब्ने आदम के दिल पे आया एक मेहमान होता है, उसकी आज ये इज्जत करेगा, ये कल फिर आएगा। और अल्लाह ना करे अगर उसकी ये बेकदरी करेगा या ना कदरी करेगा, अगर ये चला गया ये फिर नहीं आएगा। इसका क्या माना है? बसा औकात इंसान बैठा होता है, उसके दिल में एक ख्याल आता है नेकी का, उलमा ने लिखा है वो ख्याल अल्लाह की तरफ से मेहमान होता है आपके दिल के लिए। अब करना क्या है? उलमा ने लिखा उसकी इज्जत करो। ये तो मना हुआ कायदा है ना कि अगर मेरे और आपके घर या दर पर मेहमान आए तो इज्जत करनी चाहिए या भगा देना चाहिए? अब बोलो तो सही, इज्जत करनी चाहिए। तो उलमा ने लिखा है जिस तरह अपने दरवाजे पे आए मेहमान की इज्जत करते हो, अपने दिल की दहलीज पर आए हुए मेहमान की भी इज्जत करो। सवाल पैदा हुआ दिल की दहलीज पर आए मेहमान की इज्जत कैसे करेंगे? फरमाया उस मेहमान की बात पर अमल कर। अच्छाई का हुक्म दिल पर आया है ना, अमल कर लो, ये उसकी इज्जत है। मसलन सदके का ख्याल आया, सदका कर दो। नफल का ख्याल आया, नफल का मौका है, नफल अदा कर लो। कलाम पाक की तिलावत का मौका है, कलाम पाक की तिलावत का ख्याल आया है, तिलावत कर लो। तस्बीह का ख्याल आया है, तस्बीह का मौका है, तस्बीह कर लो। माना यह है कि कोई भी नेक ख्याल आपके दिल में आया है उसे अल्लाह की तरफ से मेहमान समझो और उस पर अमल कर लो, ये उसकी इज्जत है। उलमा ने लिखा है इसका सिला ये पाओगे, आज आया है कल फिर आएगा। उसकी वजह यह है आज मैं और आप किसी घर पर जाते हैं बतौर मेहमान के, अगर मेजबान हमारी इज्जत करता है परसों फिर जाएंगे, सही बात है या नहीं? और बोलो तो सही, फिर कभी मौका होगा खुशी से जाएंगे। लेकिन अगर अल्लाह न करेगा, अगर मेरी और आपकी उसने कदर ना की, फिर हमारा दिल ही नहीं चाहेगा कि जाएं। उलमा से सवाल हुआ कि जो अल्लाह की तरफ से मेहमान इंसान के दिल पर आए उसकी नाकदरी क्या है? फरमाया उसकी नाकदरी यह है कि उस पर अमल नहीं करो। नफल का मौका था, पढ़ सकते थे, नहीं पढ़ा, सुस्ती कर गए। तहज्जुद का मौका था, तहज्जुद पर दो रखते पढ़ सकते थे, नहीं पढ़ी।
अच्छा एक आम चीज है सुन लें, वला युलक्काहा इल्ला साबिरून, इसी से मुझे यह बात याद आ रही। आम तौर पर यह जिस जजीरे में आप और हम रहते हैं ना, मेरा ख्याल यह है 11 या 12 बजे तक तो उमूमन लोग जागते रहते हैं या सोए रहते हैं। आप लोग सो जाते होंगे, वैसे भी आप लोगों को यहां भी नींद आती है तो वहां तो मौका होता होगा सोने का। उस दिन एक कह रहा था, नहीं जी ये थे ही आनी है। अब सच बोले तो आदमी कुछ कह भी तो नहीं सकता, कहता जी यही आती है। तो बहरहाल अगर कभी भी ईशा की नमाज, आजकल तो जल्दी हो जाती है, ईशा पढ़ ली आपने, आप 10 बजे जाग रहे हैं 11 बजे जाग रहे हैं, मौका है वुजू है तो फबेहा, नहीं है तो करके तहज्जुद की 2 रखते हैं 4 रखते हैं पढ़ लिया करो। तहज्जुद की नमाज के लिए सोना शर्त नहीं है, यह चीज जहन में बिठा लो। मैं आपसे पूछता हूं, अगर एक इंसान का वुजू ना हो तो नमाज के लिए वुजू शर्त है या नहीं? बोलो, शर्त है ना। अगर वुजू नहीं करेगा तो वो अगर 2 रखते छोड़ के 12 भी पढ़ ले, होंगी नहीं होगी जब तक वो, इसलिए नमाज के लिए वुजू शर्त है, अगर नहीं है तो वुजू करें, हाँ है तो बस काफी है। लेकिन उलमा ने लिखा है तहज्जुद की नमाज के लिए, अवाम ने ये समझ रखा है कि पहले सोना शर्त है फिर, नहीं, औला फुकहा ने लिखा है तहज्जुद की नमाज के लिए सोना शर्त नहीं है। अफजल पर बहस उलमा ने की है, आप उसमें क्यों पढ़ते हो? मैं और आपको हजरत जुनैद बगदादी हैं, बोलो तो सही। ये तो वही बात है जैसे साहिब कसस अलंबिया ने लिखा है, मेरा और आपका तो ये आलम है, अगर कभी चल रहे हो और नीचे गुंदम का दाना आ जाए, उही गुंदम का दाना आ गई और बूटे तले, अच्छा बाकी क्या कर रहा हूं मैं और आप? उन्होंने लिखा वो तो चलो आ गया, उसका इतनी फिक्र, बाकी मैं और आप क्या कर रहे हैं? इसलिए मैं और आपको हजरत जुनैद बगदादी नहीं है, वो अफजलियत पर अकाबिर ने बहस की है, वो सर आंखों पर है, लेकिन जायज में कोई शर्त नहीं है। आप जाग रहे हो, मौका है, वुजू है तो पढ़ लें, नहीं है तो वुजू करके पढ़ लें, तहज्जुद का सवाब मिलेगा। बल्कि एक बात और भी सुने जो हमारे मुआशरे का आम हाल है, मेरे और आपके जिम्मे फर्ज नमाजें होती हैं। और याद रखो, अब कुछ लोग आ रहे हैं, मौलाना अब्दुल शुकूर दीनपुरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कुछ हवाएं गलत चलती हैं, अब कुछ लोग आ रहे हैं वो कह रहे हैं बस जी तौबा हो गई, नमाजा माफ हो गई, आप नवे सिरे तो पढ़ांगे ना, नवे सिरे तो पढ़ोगे ही पढ़ोगे, वो भी पढ़ोगे जो पीछे हैं। अच्छा, इसमें आम तौर पर उनके समझ में एक चीज नहीं आती, ध्यान दें, वो ये सोचते हैं साहिब, देखें कसस उलंबिया का वाकयात चलते रहेंगे वो इंशाल्लाह अपने मुकाम पर, ये जो बात जहन में आए हो तो कुछ जहन में डाल कर चले भी जाओ, आमतौर पर उनके जहन में शायद एक चीज नहीं निकलती हमारे लोगों के, वो ये सोचते हैं मसलन अल्लाह ना करे मैंने नमाज छोड़ी, मैंने नहीं पढ़ी, ठीक है, अच्छा मैंने जब तौबा कर ली, उनके जहन में शायद आता है जब तौबा कर ली तो फिर तो जी आप तो गुनाह माफ हो गया ना। अच्छा, मौलाना थानवी रहमतुल्लाह ने लिखा है यहां 2 चीजें हैं, एक चीज, एक तो मैंने नमाज नहीं पढ़ी, गुनाह होगा या नहीं? बोलो। अच्छा, मैंने अल्लाह ताला से माफी मांगी ना, किस चीज की मांगी थी? जो नमाज नहीं पढ़ी है। अच्छा, जिस चीज अब नहीं पढ़ी है उसकी माफी मांगी है कि अल्लाह मैंने नमाज नहीं पढ़ी, तो अल्लाह ताला तो गफूर रहीम है, अल्लाह ताला माफ फरमा देंगे। फरमाया जो माफी मिली है वो उस गुनाह की मिली है, नमाज इताअत की है वो कहां माफ हुई है उससे, वो अपनी जगह हुक्म बाकी पड़ा हुआ है, वो तो उस पर तो मैंने और आपने अमल ही नहीं किया। नहीं समझ आई बात? नहीं आई? नहीं आई है तो बताओ मैं समझाऊं। 2 बातें हैं ना, एक है नमाज का हुक्म के नमाज पढ़ो, अच्छा और जब नमाज नहीं पढ़ूंगा तो गुनाह होगा, ये एक चीज है, ये 2 चीजें हैं। अब मैंने जब नहीं पढ़ी और फिर मैंने तौबा की कि अल्लाह मुझे माफ फरमा दे, और हजरत थानवी रहमतुल्लाह ने लिखा माफी मिलेगी उस गुनाह की जो आपने किया है नमाज ना पढ़ के, इताअत नमाज का हुक्म है, वो कैसे इसमें अदा हो गया? वो तभी पूरा होगा जब मैं और आप उसको अदा करेंगे। तौबा से गुनाह माफ होगा, नमाज इताअत की है वो माफ नहीं होगी। आप समझ आई बात? अब बोलो तो सही। बल्कि अकाबे ने लिखा है कि अल्लाह न करे अगर किसी शख्स के जिम्मे यहां 2 रकातें मसलन फजर के फर्ज रहते हैं, वो अगर काबे में जाके अपनी जबीन काबे की दहलीज के साथ मार मार के फोड़ भी दे, यहां के 2 रकातें फर्ज उसकी माफ नहीं होंगी। कब तलक? जब तक अदा नहीं करेगा। बात समझ आई? और इसका अदना दर्जा है,
मौलाना थानवी रहमतुल्लाह ने लिखा है, इसका अदना दर्जा यह है, हर एक अदा के साथ एक कजा पढ़ो। क्या करो? और इसमें आमतौर पर लोग पढ़ते सोचते में पढ़ जाते हैं ना कि जी फजर के साथ कैसे पढ़ेंगे, फजर में तो जायज नहीं है, नफल जायज नहीं है, जान नहीं छोड़ाओ, नफल जायज नहीं है, असर के बाद नफल जायज नहीं है। फौकान ने लिखा है कजा आप पढ़ोगे वो माफ नहीं है, नफल नहीं पढ़ो, कजा पढ़ो उसकी इजाजत है। असर आपने चार फर्ज पढ़ भी लिए तो कजा असर के पढ़ो। कई लोग पूछते रहते हैं जी नियत कैसे करेंगे, फौकान ने लिखा है बड़ी आसान है, अल्लाह ना करे किसी के जिम्मे जितनी भी फजर की है ना, हर फजर कजा करते हुए यूं नियत कर ले कि या अल्लाह मेरे जिम्मे जो फजर की नमाजें रहती हैं उनमें से पहली कजा पढ़ता हूं, बस हर दो रकत के लिए ये नियत करे। मसलन यूं है ना नमाज, जब वो नियत करेगा ये हट गई, अब दूसरे रोज जब नियत करेगा यही करेगा वो हट गई, तीसरे रोज यही नियत करेगा वो हट गई, तो खुद ब खुद सिलसिला नीचे आ जाएगा, नियत का क्या मसला है। फिर कहते हैं जी वत भी रह गई तकियो सी, साहेब कससुल अंबिया ने लिखा है कि अगर तुम कोशिश करो वत भी रह गई तो अल्लाह माफ कर दे, तुम कोशिश तो करो ना। देखें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की कब्र पर अल्लाह करोड़ों रहमतें नाजल फरमाए, मोहतरम ने क्या फरमाया था कि इन्नमल आमालु बिन, आपकी नियत तो है, आप कोशिश तो कर रहे थे, जिंदगी खत्म हो गई ना, तो साहेब कससुल अंबिया ने लिखा है वो जात माफ कर देगी। लेकिन मैं और आप जी क्या पता, ओ भाई क्या पता अभी हमारी कितनी जिंदगी है, तो अल्लाह जानते हैं, कोशिश तो करो, करोगे या नहीं करोगे, नहीं है किसी की जिम्मे। हाँ जो बात कर रहा था तहज्जुद के मौके पर भी, अकाबे ने लिखा है तहज्जुद के वक्त भी अगर किसी को मौका मिल गया है तहज्जुद पढ़ने का, शहीद खत्म नबूवत मौलाना यूसुफ लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है उस वक्त में तहज्जुद के वक्त में भी कजा की नियत करके अपनी नमाजों को लौटाओ, अल्लाह अज़ुल जलाल वल इकराम आपको तहज्जुद का अलग सवाब देंगे और कजा अलग अदा हो जाएगी, जिसे आपकी और हमारी जुबान में 2-in-1 कहते हैं। समझ आई बात? अब बोलो तो सही, करोगे या नहीं? है देखें मसला आदमी को मुश्किल लगता है लेकिन जब अमल करने शुरू कर दोगे फिर कोई, पहले शैतान वसवसे डालता है ना, रोकता है ये हो जाएगा वो हो जाएगा, कैसे पढ़ोगे, मर जाओगे मिट जाओगे, लेकिन जब अमल करना शुरू कर दोगे अल्लाह ताला आसानियां कर दे। और ये मसला याद रखना सिर्फ नमाज के लिए नहीं है, यही मसला फोकहा ने लिखा है जकात के लिए है, यही मसला माह रमजान के रोजे के लिए है। नमाजें भी थोड़ी थोड़ी करके पूरे करोगे तो रोजे भी थोड़े थोड़े करके पूरे करो। अच्छा कई हजरात पूछते रहते हैं कि फिदिया ना चाह दे, वहीं फिदिया मेरे और आपके लिए जायज नहीं है, वो उसके लिए होता है कि जिसके लिए अब आखिरी पर्दा रह जाए। आखिरी पर्दा समझ गए होंगे ना आप, इतने तो माशाल्लाह आप समझदार हो ही गए हो, इसलिए जान नहीं छोड़ाओ। और एक अकाबिर ने एक और बात भी लिखी है, सर्दी हदीस शरीफ है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जहाँ तक मुझे याद आ रही है तिर्मिज़ी शरीफ की है, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सर्दियों का रोज़ा ये मुफ्त का सवाब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाक फरमान का ये माना समझ में आता है, आसानी होती है ना बनिस्बत गर्मियों के रोज़े के, सर्दियों का रोज़ा आसान होता है। अगर किसी के ज़िम्मे रहते हों सर्दियों के मौसम में भी मौका मिले कज़ा करते जाओ, थोड़े थोड़े देखें एक छोड़ा है तो एक ही कजा करना है। वो जो आमतौर पर लोग कहते रहते हैं ना कि जी वो तो ऐसा तो सुना है एक नहीं बजाय 60, वो कफारे के रोजे होते हैं जिसको रोजा तोड़ना कहते हैं। रोजा छोड़ा है तो एक के बदले में, और बोलो तो सही, एक है। वैसे ढीले बोलते हो क्योंकि ये बड़ा मुश्किल है, नमाज तो चलो फिर भी पढ़ लेंगे, रोजा कौन रखेगा। मैंने उस दिन एक नौजवान देखा, ये मेरे ख्याल में को 2-2.5 साल पहले की बात है, एक तो वो पुरानी बात थी ना, एक उस दिन यहाँ अभी ये वबा का रौला वाला नहीं था, तब की बात है। मैं उसको अक्सर ध्यान देना मेरी तरफ, मैं उसको अक्सर नमाज वगैरह में देखता था। हाँ एक दिन मैंने उसको अकेले में पूछा, वो खैर वो था भी चंद रोज़ी, मैंने उससे पूछा, मैंने कहा मुझे एक बात बताओ, कोलून मस्जिद के ज़माने से देख रहा था, मैंने कहा ये आपके अबू वगैरह, खैर उसने मुझे तारुफ कराया, और मैं ये भी जानता था वो, मैंने कहा आप मेरा जहाँ तक इल्म है आप यहीं पैदा हुए हो, कि हाँ जी, आपके देश की पैदाइश नहीं है वो, ना हिंद की पैदाइश है।
ये तो वही बात है ना, वो नादा गिर गए सजदे में जब वक्त क़याम आया। अच्छा मैंने उससे पूछा, मैंने कहा मुझे एक बात सच्ची बताना, रिया की बात नहीं, मैंने कहा आप जब से मैं देख रहा हूं आप नमाज वगैरह पढ़ते हो, कोई नमाज जिम्मे भी है, सच बताना। हंस पड़ा। मैंने कहा बताओ तो सही। कहता है जी मैं जब से होश संभाला हूं मेरे जिम्मे कोई फर्ज नमाज नहीं है। ये जब मैं उससे पूछ रहा था वो 17 साल का, कितने साल का था आप जरा मैं और आप यहां भी देख लें हमारे जिम्मे कितनी। उन्होंने कहा ऐसा नहीं है कि मुझसे कजा नहीं हुई है, हुई है अगर तो मैंने कजा पढ़ ली, अब मेरे जिम्मे कोई नमाज नहीं। अच्छा मैंने कहा मुझे अभी अभी माहे रमजान गुजरा था, मैंने कहा माहे रमजान की बात बताओ रोजा। कहता है जी मैं इस वक्त 17 साल में चल रहा हूं, मैं शायद 9 साल का था जब मैंने रोजे रखने शुरू किए। कह रहा था मेरे जिम्मे एक रोजा भी नहीं है जो मैंने कजा करना, ये यहां का बता रहा हूं। और मेरे और आप वालों के ये हाल है, हम बहाने ढूंढते हैं किस तरह शरीयत के हुक्म से जान छूटेगी। नाराज नहीं होना, देखो ना मैंने और आपने सदा यहां रहना है ना औरों ने रहना है, ये भी चले जाएंगे आप और हम भी चले जाएंगे, लेकिन अल्लाह ताला इनको हिदायत नसीब फरमाए। मेरा और आपका तो अकीदा है ना कि बस मर जाएंगे तो मिट जाएंगे या वहां आगे पेश होंगे, और फिर अपने जो कुछ हमने किए हैं उनका सिला भी हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा। आम तौर पर साहिब कसस उलंबिया ने लिखा इसी बाब में है ये सब कुछ, वला युलक्का इल्ला साबिरून। साहिब कसस उलंबिया ने लिखा है कि आम तौर पर लोग पूछते रहते हैं, कहते हैं जी अपना मौलवियों में इख्तलाफ है हम क्या करें, देवबंदी कुछ कहता है, बरेलवी कुछ कह रहा है, अहले हदीस बा इस्तिलाह जदीद कुछ। साहिब कसस उलंबिया ने लिखा है एक काम तुम कर लो, जिन मसाइल में इन मौलवियों का इत्तेफाक है उस पर तुम अमल कर लो, जिन में इख्तलाफात है उसका हल हम खुद कर लेंगे। अच्छा उन्होंने आगे लिखा है, आप मानो या ना मानो ये कारून की अभास है ना, बड़ी अजीब और गरीब बाब है, मैं कई बातें में छोड़ गया हूं वक्त ना होने की वजह से। आगे साहिब कसस उलंबिया ने लिखा है आज तक किसी देवबंदी आलिम ने आपको कहा है नमाज नहीं पढ़ो, बोलो नहीं। और बोलो तो सही, किसी बरेलवी आलिम ने आपसे आज तक कहा है नमाज मत पढ़ा करो? अच्छा किसी अहले हदीस व इस्तिलाह जदीद के आलिम ने कभी आपसे कहा है नमाज नहीं पढ़ा करो? अच्छा अब मैं आगे साहिब कसस उलंबिया ने लिखा है कभी इन उलमा में से किसी ने यह कहा है कि मगरिब के 4 फर्ज पढ़ा करो? नहीं। अब बोलो तो सही, नहीं। कभी इन में से किसी ने कहा है कि फजर की नमाज सूरज निकलने के बाद पढ़ा करो? नहीं। तो मैं और आप इन सारी बातों पे अमल करते हैं? साहिब कसस उलंबिया ने लिखा है मौलवी ये कहते हैं और वो कहते हैं, ये सारे बहाने, सच लिखा है झूठ लिखा है? तो अब क्या करोगे आज के बाद? इंशाल्लाह क्या भाई, ये पीछे वाले क्या हैं, बख्शे बख्शाए हुए हो आप लोग? देखो मेरी बातें तो होती है ऐसी सीधी साधी कड़वी कड़वी, मानो ना मानो हमारा काम तो है आपको बताना। कि मैं एक ख्याल लेकर यहां बैठता हूं कि अल्लाह ताला बड़ा बोल ना बुलवाए, मैं कयामत के दिन आपको इस काबिल ही नहीं छोड़ूंगा कि आप वहां जाके ये कह दो कि हमें पता नहीं था। उसके बाद क्या होगा? अल्लाह ही अल्लाह। इसलिए कोशिश करो, मैं भी करूं और आप भी करो, किस चीज की? और देखो यहां ऐसे कई आबादियां हैं, यहां पास हैं उधर फासलों पर हैं, कभी मौका मिला करे तो यहां आके नमाज अदा कर लिया करो जमात के साथ। ये सिर्फ जुमे के लिए नहीं है, बाकी भी दिन आने का मौका हो करे आ जाया करो। देखें आखिरत के लिए कभी कभी ऐसा सिलसिला होता है कि आपको पराठा खाने के बजाय रोटी मिले, ये सस्ता सौदा है या महंगा? आखरत की खातिर अगर आपको पराठा छोड़ के रोटी लेनी पड़े, सस्ता सौदा है या महंगा? अगर कभी कुछ थोड़ा बहुत रुपये पैसे का ऊपर नीचे हो जाए आखरत के हवाले से कोशिश कर लिया करो। ये पता नहीं चलेगा, एक लम्हे में सब गुजर जाएगा और वक्त आ जाएगा मैं और आप तख्ते पर पड़े हुए हों। और एक आखिरी बात कहूं, इनके हिंद में मुझसे किसी ने कहा था, बड़ी पुरानी बात है, उन्होंने कहा था मेरी बात सुनो, मैं पूरा किस्सा नहीं सुना रहा हूं, उन्होंने कहा मेरी बात सुनो, और पता नहीं आप मानो या ना मानो उसके अल्फाज बड़े अजीब थे, आज भी मेरे जहन में है। उसने मुझसे कहा था कि समझदार को अगर पूरी रोटी ना मिले तो समझदार आधी रोटी पर ही संतोष कर लेते हैं। फिर दोहराऊं, संतोष नहीं समझ में आई?
हाँ जी नहीं चलें कि वो ये बैठे हैं बता देंगे ना आपको, हिंद के ही है ना ये संतोष, ये आपको बता देंगे। पूरी रोटी ना मिले तो समझदार आधी रोटी पर ही संतोष कर लेते हैं। हाँ देखे पहुंच गए आप थोड़ा, वो क्या है ना साहिब कसस उलंबिया ने लगा, थोड़ा सा दिल लगाओगे तो हक निखर जाएगा बातिल मिट जाएगा, वो समझ गए। इतनी सी बात होती है, आप थोड़ा सा दिल। उस दिन मैं यहां बच्चों को पढ़ा रहा था, मैंने उनको कहा कि कोई चीज तुम लोग याद नहीं करते करती हो, नहीं याद होता है। मैंने कहा थोड़ा सा दिल लगाओगे तो याद हो जाएगा, गलत कहा है, दिल लगाओगे तो सब हो जाएगा। बकैया था किस्सा है कारून, आइंदा वमा अलैना इल्ल अल बलागुल मुबीन सुन्नत पढ़।